फाइनली गाइज, अभी हम उदयपुर के सहेलियों की जो बाड़ी है उसमें आ चुके हैं और मेरे पीछे आप फूल पत्तियां देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। गाइज अभी हम उदय सागर के सहेलियों की बाड़ी में हैं, जो कि आप मेरे पीछे अद्भुत नज़ारा देख रहे हैं। चारों तरफ दोस्तों आपको फूल पत्तियां देखने को मिलेंगी और दोस्तों यहां पर चारों तरफ आपको फंवारे भी चलते हुए दिखेंगे। काफ़ी अद्भुत दृश्य है दोस्तों। और जो पहले जो रानी और महारानियां हुआ करती थी, वो अपनी सहेलियों के साथ में इस जगह आया करती थी, इसी वजह से दोस्तों इसको सहेलियों की बारी कहा जाता है। और कुछ इस प्रकार का सीन यहाँ पर देखने को मिलेगा। चारों तरफ आपको फूल पत्तियाँ और अनेकों प्रकार के पेड़ पौधे छोटे बड़े देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अभी मैं आपको और भी बहुत ही कुछ यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग होने वाली है। चारों तरफ इसी प्रकार से आपको फंवारे चलते हुए नजर आएंगे, जो कि पानी फतेह सागर लेक से आता है। दोस्तों अभी आपने लिखा हुआ देखा कि बिन बादल बरसात, इसका अर्थ यह है कि दोस्तों जो सामने से छतरे में से पानी नीचे गिर रहा है, अगर आप आंख बंद करके उसको सुनोगे आपको ऐसा लगेगा जैसे बारिश हो रही है। तो काफ़ी सुंदर नज़ारा है दोस्तों। आप देख सकते हैं जो छतरी है, छतरी के अंदर से दोस्तों पानी आ रहा है यहाँ पर बाहर। सहेलियों की बारी के अंदर दोस्तों ये खूबसूरत आपको जो वाटरफॉल का जैसा बनाया हुआ है, और यह आपको यहाँ पर नज़र आएगा और काफ़ी सुंदर दृश्य है। यहाँ पर एक ऐसा फव्वारा सिस्टम बनाया हुआ है, जब आप तालियाँ बजाएंगे ग्रुप में तो यह बंद हो जाते हैं और तालियां ही बजाने पर वापस चालू हो जाते हैं। काफ़ी सुंदर है दोस्तों इस प्रकार से जो स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, जो काफ़ी सुंदर है। देखिएगा अब तालियां बजाएंगे और ये फव्वारे चालू हो जाएंगे वापस। तो यार गाइज, सहेलियों की बाड़ी कुछ इस प्रकार की दिखती है। अगर आप आते हैं उदयपुर में तो देख सकते हैं। और टिकट मात्र पर व्यक्ति 20 रुपये है, जो कि दोस्तों इंडियन सिटीजन है उनके 20 रुपये पर व्यक्ति है। कुछ इस प्रकार का व्यू आपको यहां पर देखने को मिलेगा। अगर यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा लीजिए। तो मिलता है अगली वीडियो में। जय हिंद।